today we are going to start exercise 13.2. We have already completed exercise 13.1 and we have gone through each and every questions. Now we are going to start exercise 13.2. So in this exercise, basically the summary of the chapter is given. That means what we have studied till now, all these things are given in this exercise. So what we have studied, we are going through all these things with the help of this exercise. So let's see the questions. Okay, so the question number one of this exercise is, the simple interest on rupees 752 at 2% per annum for 2 years. Question कह रहा है कि आपको SI find करना है, जिसमें दिया गया है आपको principal दिया गया है, that is rupees 752. Then after rate is given 2% and the time is given 2 years. So we have to find the SI. Okay. So you have to find SI. You know that the formula of SI is, SI is equals to P multiply R multiply T upon 100. This is the formula for SI, in which your principal is given. You can see that your principal is given, that is 752 P. Okay. And rate is given 2%, whereas time is given 2 years. All these three things are given. So now what you have to do, you can see that P, R, T is given. All these three things are given. You just put these things on this formula. P multiply R multiply T upon 100. SI equals to. तो आप क्या करोगे? आप simply P का वैल्यू रखेंगे 752 multiply 2 upon 100. ठीक है, हो गया 2 2 4 4 upon 100, that will be what? 25. ठीक है, 25 4 जा 100 होता है. ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने काट दिया 100 को. अब 25 को हम 752 upon 25, इसको जब आप काटेंगे तो आपको मिलेगा 30.08 and that will be your SI value. Clear? So what we have done in this question, the formula is P multiply R multiply T upon 100. We have put the values on definite position, then after we have calculated and we have got the value of SI. Okay, so these things you have to do in each and every question. Now we are going to see question number 2. In question number 2, the simple interest on rupees 1500 at 7% per annum for 8 months. Is question mein kya karna hai? Aapko diya gaya hai principal, same condition, principal diya gaya hai aapko 1500. आगे आपको दिया गया है रेट 7%, देन टाइम इज 8 मंथ्स. टाइम आपको दिया गया है 8 मंथ. अगर टाइम आपको 8 मंथ दिया गया है तो आपको इसको ईयर में कन्वर्ट करना है. ईयर में कन्वर्ट करने के लिए 8 upon 12 लिख देते हैं. ठीक है, 8 upon 12 हमने लिखा, इसको आप काट दोगे 2 upon 3 आ जाएगा, यानी 2/3 ईयर. अगर आप 2/3 ईयर लिख लेते हैं वहाँ पर सॉल्व करते टाइम, यहाँ पर 2/3 लिख लोगे इस तरह से, तो आप सेम फॉर्मूले पे पुट करोगे और आंसर आपको मिल जाएगा. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 3. एट व्हाट रेट परसेंट पर एनम द सिंपल इंटरेस्ट इज 1000 इन 2 ईयर्स व्हेन प्रिंसिपल इज 1500. आपको दिया है, कह रहा है कि आपको यहाँ पर रेट परसेंट निकालना है. रेट परसेंट निकालना है, वेयर एज द प्रिंसिपल इज गिवन, द एसआई इज गिवन एंड द टाइम इज आल्सो गिवन. सो इफ यू वांट टू फाइंड द रेट ऑफ एनी ऑफ द इक्वेशन, देन व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू जस्ट एनालाइज एंड मैनिपुलेट दिस फॉर्मूला ओनली.
आप इस फॉर्मूला को मैनिपुलेट कर देंगे और आपको आपका आंसर मिल जाएगा। क्या करोगे, आपको निकालना है रेट, एस आई मल्टीप्लाई 100 अपॉन टी मल्टीप्लाई टी, दैट विल बी रेट। आपको एस आई दिया गया है 1000, प्रिंसिपल दिया गया है 1500, टाइम दिया गया है आपको 2 ईयर्स और रेट आपको निकालना है। वेरी इजी क्वेश्चन, यू कैन डू इट। नाउ वी विल मूव टू क्वेश्चन नंबर 4। सिंपल इंटरेस्ट बिकम ₹5000 फॉर 5 ईयर्स। SI है जो कि 5000 हो जा रहा है 5 साल पर एट रेट ऑफ 8% पर एनम। एट द रेट इज 8%, द प्रिंसिपल अमाउंट इज, यू हैव टू फाइंड द प्रिंसिपल, वेयर एज द SI इज गिवन, रेट इज गिवन एंड ईयर इज ऑल्सो गिवन। जस्ट मैनिपुलेट दिस फॉर्मूला। इफ यू हैव टू फाइंड प्रिंसिपल, देन SI मल्टीप्लाई 100 अपॉन R into T is equal to P। ठीक है, फॉर्मूला आपको मिला P is equal to SI into 100 upon R into T। इस पर आप पुट कर दोगे वैल्यूज। SI दिया गया है 5000 मल्टीप्लाई 100, रेट इज गिवेन 8% एंड टाइम इज 5, 8 and 5। ठीक है, 5 से ये कट गया, 1000 हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत? नाउ इसको 2 से काटो, 50, 2 से काटा हमने ये 4 आया, 25, ये हो गया 2। ठीक, 2 से इसको काटोगे 500 हो गया, 1000 था 500 हो गया, 500 मल्टीप्लाई 25, दैट विल बी 125, और 2 जीरो थे, इन 2 जीरो को हमने साथ में रख दिया, 1200, 12500, दैट विल बी योर आंसर। सो